तो करेलों को एक बार इस वाले स्टाइल से ज़रूर बनाकर देखें, बिल्कुल भी कड़वे नहीं लगेंगे। बारीक कटे हुए करेलों को सरसों के तेल में हम 15 से 20 मिनट तक गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे और इन्हें एक तरफ निकाल लेंगे। कढ़ाई में फिर से सरसों का तेल लिया है, इसमें हम डालेंगे मेथी दाना, बारीक कटी हुई हरी मिर्चें और बारीक कटी हुई प्याज़ें और थोड़े बेसिक मसाले डालकर जैसे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च और धनिया पाउडर और हींग डालकर 2 से 3 मिनट के लिए पका लेंगे। इसमें फ्राई किए हुए करेले ऐड करेंगे और इसे ढककर 5 से 10 मिनट के लिए फिर से पकाएंगे। इसके बाद हमने इसमें नमक और अमचूर पाउडर भी ऐड किया है। हमारी करेले की सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है। और हाँ गाइस, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर वीडियो अच्छी लगे हो तो।